सारे भाइयों को। तो जो कोई भी भाई मेरा दुबई में आना चाहता है डिलीवरी जॉब्स के लिए, तो उसको मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि अगर आप दुबई में डिलीवरी जॉब्स के लिए आ रहे हो तो आपको क्या क्या करना पड़ता है। आपको लाइसेंस बनवाना पड़ेगा पहले तो यहाँ के, ठीक है, यहाँ का लाइसेंस बनवाना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आपको 3 महीने लग सकते हैं, ठीक है, 3 महीने लग सकते हैं और आपका 6 से 7 हज़ार का खर्चा आ सकता है। और अगर आप कंपनी के थ्रू आ रहे हो तो आपका वो खर्चा बच जाएगा क्योंकि आप वहीं पे पेमेंट कर दोगे इंडिया में ही। और अगर आप यहाँ पे लाइसेंस ले लेते हो और आपकी जॉब लग जाती है तो आपको कितनी सैलरी मिलेगी? सैलरी मिल सकती है आपको 3 से 4 हज़ार तक। अगर आप तालाबाद में लगते हो, अगर आप रेस्टोरेंट में लगते हो तो आपको जो है 1500 से 3 हज़ार तक मिल सकती है और खाना अपना होगा, रहना उनका होगा। और अगर आप तालाबाद में रहते हो, रहना खाना सब कुछ आपका होगा अपना। ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन लगी हो तो सब्सक्राइब कर देना प्लीज़, यार सब्सक्राइब करके करो। मैं आपके लिए जॉब ऑफर लेके आता रहता हूँ।